आज का टॉपिक है रैम सप्लाई और 1.05 वोल्ट का फॉर्मेशन। ठीक है, रैम सप्लाई कैसे बनती है तथा 1.05 वोल्ट। रैम की सप्लाई तो जो भी सप्लाई होगी रैम के अकॉर्डिंग बनेगी। जैसे अगर आपका DDR, आपका क्या है, DDR1 रैम है तो इसके लिए 2.5 वोल्ट चाहिए। कितना चाहिए? 1.5 DDR2 रैम है तो 1.8 DDR2 है तो 1.8 वोल्ट, और DDR3 है तो 1.5 1.5 वोल्ट। ठीक है, तो ये तो बोर्ड में आपके रैम के अकॉर्डिंग ये सप्लाई बनेगी। ठीक, साथ के साथ आपका पी GMCH, ठीक, GMCH हो या न्यू बोर्ड होता है PCH। क्या होता है? PCH। इनके लिए एक सप्लाई चाहिए होती है, इंपॉर्टेंट सप्लाई 1.05 वोल्ट। ठीक, यह एक मेमोरी सप्लाई भी कहलाती है। बोर्ड में इस सप्लाई का यूज़ ग्राफिक्स लाने में मदद ली जाएगी। ठीक, तो पर हमारे पास बहुत सारे सीरीज़ के बोर्ड आ गए हैं अब तक। तो जो ड्यूल कोर और कोर टू डी सीरीज़ के बोर्ड हुआ करते थे, पुराने टाइप के जो बोर्ड होते थे, उसमें रैम की सप्लाई तथा 1.05 वोल्ट दोनों एक ही आईसी के द्वारा, यानी ड्यूल रेगुलेटर्स की मदद से बना लिया जाता था। ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो आईसी सपोज अगर हम ड्यूल कोर, आप यह समझ लीजिए ड्यूल कोर, ठीक है, एंड कोर टू ड्यू सीरीज़, ड्यू सीरीज़ पुराने बोर्ड हुआ करते थे जो, उस बोर्ड में जो हमारा 1.5, जैसे आपका उस टाइम पे DDR2 यूज़ होते थे, DDR2, या उसके बाद आपका फिर आया DDR3। लेकिन आपको इन बोर्ड में ड्यूल कोर एंड कोर टू ड्यू के जो बोर्ड मिलेंगे, ज़्यादातर क्या मिलेंगे? DDR2। ठीक है, यानी DDR2 के लिए हमें कितना वोल्ट चाहिए? 1.8 1.8 वोल्ट। साथ के साथ अब दूसरा क्या हमें से सप्लाई बनाना है? 1.05 वोल्ट। ठीक है, ये सप्लाई, ये दोनों आपका डिस्प्ले लाने में ही मदद करेंगे। आपको हम बता चुके हैं कि डिस्प्ले लाने में, जो डिस्प्ले लाने का मदरबोर्ड पे काम होता है, सबसे पहले रैम करता है। कौन करता है? रैम उसके बाद डिस्प्ले के क्षेत्र में काम करने के लिए आपका GMCH वर्क करेगा। GMCH, ग्राफिक मेमोरी कंट्रोल हब। ठीक है, दूसरा क्या होता है, या अगर न्यू बोर्ड है, न्यू जनरेशन के, तो PCH। ठीक है, और इसके बाद GFX सेक्शन काम करता है, तो प्रोसेसर का PROC, प्रोसेसर GFX। ठीक है, प्रोसेसर के अंदर GFX, या इसको CPU GFX बोला जाता है। इस सप्लाई का नाम होता था CPU GFX। ठीक है, इसके अलावा ऐसा मदरबोर्ड जिसमें ग्राफिक कार्ड हो, ATI या NVIDIA का ग्राफिक कार्ड हो, ATI या NVIDIA का ग्राफिक कार्ड हो, तो यहाँ पे प्रोसेसर का GFX एब्सेंट मिलेगा बोर्ड में। इसके जगह पे कौन सी सप्लाई काम करेगी? इनका, इनसे रिलेटेड जो मेन सप्लाई होती है उसको बोलते हैं VGA GFX। क्या बोलते हैं? VGA VGA GFX। यानी कि ये VGA GFX के काम करेगी। ये वाली चीज़ शिफ्ट हो जाएगी किस पे? ग्राफिक कार्ड पे, और वहाँ पे सप्लाई जो मेन बनेगी उसका नाम क्या हो जाएगा? VGA VGA GFX। बात समझे? यही मेन डिफरेंस होता है आपका ग्राफिक कार्ड और बोर्ड और विदाउट ग्राफिक कार्ड। अगर इंटेल बोर्ड है जिसको बोलते हैं, जिसमें इंटेल का ग्राफिक कार्ड केवल इंस्टॉल होता है, उसमें GMCH या PCH आपका यूज होगा। इसी की ग्राफिक आईसी या इसी आईसी के नंबर के अकॉर्डिंग आपका ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल होता है, ड्राइवर। ठीक है, यानी इंटेल डिस्प्ले कार्ड कौन सपोर्ट करता है? अगर बोर्ड में GMCH है तो GMCH या फिर PCH। ठीक है, क्योंकि ये इंटेल के द्वारा ही बनाए गए दोनों चिप हैं, ग्राफिक चिप हैं ये कहलाती हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि रैम, अगर रैम सप्लाई बनेगी कैसे। अब रैम सप्लाई ड्यूल रेगुलेटर, एक तरह से आप कह सकते हैं ड्यूल रेगुलेटर की मदद से बना दी जाएगी। जैसे आपने 3-5 की आईसी देखा है, सेम वैसे यहाँ पर भी एक आईसी यूज़ की जाएगी, और इसमें दो रेगुलेटर्स, यानी दो आपके लीनियरली ड्रॉप आउटपुट करने के लिए, या कह सकते हैं आप दो रेगुलेटर्स का अरेंजमेंट आपको इसमें मिलेगा, जो सप्लाई को ब्रेक करके आपका कितना वोल्ट सप्लाई, 19 वोल्ट की सप्लाई। ठीक, और इसमें इस आईसी में यूज़ की जाएगी 19 प्लस प्लस 5 वोल्ट एंड 5 वोल्ट। इस तरह की सप्लाइयाँ यूज़ करके आपका रैम सप्लाई और 1.05 वोल्ट बना ली जाएगी। अब हम डिस्कस करते हैं ड्यूल कोर एंड कोर टू ड्यू के बारे में। पहले ड्यूल कोर एंड कोर टू ड्यू, ड्यू सीरीज, ओल्ड सीरीज।
ठीक है, जिसमें DDR2 रैम, तो किस कौन सी रैम, DDR2। DDR2 रैम का मतलब कितनी वोल्ट सप्लाई, 1.8 वोल्ट। एंड हमें दूसरी सप्लाई कौन सी चाहिए, मेजर सप्लाई एक ही है, दूसरा 1.05 वोल्ट। ठीक है, तो इसकी आईसी कुछ इस प्रकार से आप यूज़ करते हैं, ये ऐसी होगी। ये आप कौन सी बना रहे हो? हाँ, आईसी? ये रैम आईसी एंड 1.05 दोनों सप्लाई यहाँ पे ली जाएगी। ठीक है। ठीक, अब हमने ड्यूल रेगुलेटर बोल दिया, तो सबसे पहले तो रेगुलेटर्स का अरेंजमेंट ऐसे आपने देखा है, पढ़ाया हमने जी। कि आपका ये सोर्स हो गया, ये सोर्स ग्राउंड हो गया, ये गेट इससे कंट्रोल कनेक्ट होगा, ये गेट इससे कनेक्ट होगा। ठीक, इसका सोर्स और इसका ड्रेन आपस में क्या होता है, जुड़ जाएगा, कनेक्टेड होता है, और इसी पॉइंट से एक कनेक्ट करके आपका क्या आउटपुट लिया जाता है। कॉइल निकल गई है। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, आउटपुट आउटपुट मिलेगा, और यहाँ पे ड्रेन पे क्या मिलेगी, 19 वोल्ट इनपुट कर किया जाता है। 19 वोल्ट। ठीक है, आप इसको 19 वोल्ट बोल, ठीक, इसके ऊपर ना रैम आईसी लिखते हैं। हाँ, और ये रैम आईसी होगी। ठीक है, ठीक है। ये बनाएगी 1.8 वोल्ट, 1.05 वोल्ट। इसकी 1.8 वोल्ट तो रैम की होगी, होगी, लेकिन और ये 1.05 अदर्स को यूज हाँ, करने के ये लिए। आपके GMCH या फिर PCH होगी, तो उसको यूज करेंगे। ठीक, एक तो रेगुलेटर ये हो गया, दूसरा रेगुलेटर हम यूज कर लेंगे सेम इसी तरह से। ठीक, दो ये आपका क्या होता है, इसका सोर्स इसका ड्रेन से कनेक्टेड होता है। ठीक, इसका सोर्स क्या होता है, ग्राउंड, इसका गेट यहाँ से जोड़ दिया है, इसका गेट यहाँ से जोड़ दिया। ठीक, ऊपर 19 हाँ, वोल्ट। यहाँ पे 19 वोल्ट आपको जनरली क्या मिलता है, 19 वोल्ट। 19, और यहाँ से कॉइल की मदद से आउटपुट ले लिया। ठीक, ये तो आपका रेगुलेटर्स का अरेंजमेंट हो गया। अब आईसी को मेन, आपको पता है हर आईसी को मेन इनपुट सप्लाई चाहिए होती है। आईसी का कॉन्सेप्ट आपको बताया है कि सबसे पहले वीसीसी आपको उसको चाहिए, वीसीसी मेन इनपुट, उसके बाद एक ग्राउंड पिन होगी, पिन होगी, और आईसी में उसके बाद क्या होता है, रेफरेंस बोल्ट आईसी के द्वारा जनरेट किया जाता है। रेफरेंस बोल्ट अगर आउट होगी तो आईसी ये बोलती है कि आई एम रेडी टू वर्क। ठीक है, रेफरेंस के बाद इसको एक इनेबल कमांड चाहिए, क्या चाहिए, इनेबल कमांड, यानी ये आदेश रिसीव करेगी कि मुझे काम करना है या नहीं करना है, क्या काम करना है। ठीक है, इनेबल कमांड का मतलब ये होता है, ये किसी अदर आईसी से इसको मिल रही होती है। इससे पहले वाली आईसी से इनेबल करेगी तो ये वर्क करेगी, आउटपुट, हाँ, वर्क करने के बाद जो आउटपुट्स इसको से मिलने रहते हैं वो मिलेंगे आपको आउटपुट्स। जब इसका आउटपुट सही ढंग से काम कर रहा होता है तो उसके बाद क्या आउट होती है, पावर गुड। ये आईसी का, किसी भी आईसी के लिए आपका क्या है, यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है। ठीक, अब दूसरी बात हमने बताया कि किसी भी आईसी के लिए मल्टीपल इनपुट्स हो सकते हैं, ये सिंगल या मेनी इनपुट्स हो सकते हैं। कई बार सिंगल इनपुट होगा, कई बार मल्टीपल इनपुट होगा, क्या होगा, मल्टीपल। ठीक, मल्टीपल इनपुट्स भी हो सकते हैं, तो इस आईसी में मल्टीपल इनपुट्स का यूज़ किया गया है। मल्टीपल आउटपुट भी तो हो सकते हैं ना सर? हाँ, तो मल्टीपल आउटपुट तो हो ही रहा है, इसमें दो आउटपुट ले रहे हैं आप, एक 1.8 और 1.05। इसमें मल्टीपल इनपुट्स में क्या क्या है, सबसे पहले तो इसमें सीधे 19 वोल्ट दे दी जाती है, 19 वोल्ट। ठीक है, जिसको आप बोल सकते हैं V+ का पिन बोल सकते हैं, V+। ठीक है, 19 वोल्ट। इसके बाद साथ के साथ इसमें सप्लाई दी जाएगा VCC एंड VDD, VCC दूसरा VDD। ठीक है, ये दोनों ही 5 वोल्ट सप्लाई होती है, 5 वोल्ट 5 वोल्ट। अच्छा, जो आप बोल रहे थे इसको 19 वोल्ट और 5 वोल्ट और 5 वोल्ट दी जाती है, उसको बनाया जाता है रैम की सप्लाई, ये वही वाली है। बिल्कुल, ये आपका 19 वोल्ट, ये पुराने वाले बोर्ड में होता है, ये पुराने बोर्ड में, ये तो हमने लिख दिया ना आपका ओल्ड लैपटॉप मदरबोर्ड सीरीज, ड्यूल कोर एंड कोर 2D सीरीज। ठीक है, ठीक है सर, ठीक है, तो इतनी सप्लाइयाँ तो मिल गई आपको बहुत सारे पिनों में। ये तो जहाँ रेगुलेटर्स का माध्यम आपने देखा है, तो यहाँ बूस्ट की पिन होती है, BST होती है, ये इससे आके कनेक्ट होके, या कई बार आपको आउटपुट में कनेक्ट होता है, तो वो चीज़ बताने की जरूरत नहीं, वो आपने पहले ही बता दिया था। पहले बता चुके हैं। अब इसको चाहिए इनेबल कमांड, क्या चाहिए, अब तो ये पहले आपकी इनपुट होगी, इसके बाद एक रिफरेंस या आउट करेगी।
इसका एक रेफरेंस कोई ना कोई यूज़ कर लिया जाएगा। मान लो ये इसके बाद दूसरे नंबर पे इसने क्या कर दिया, सबसे पहले आपका ये समझ लो एक सारा कॉन्सेप्ट हो गया क्या नंबर पे, 1 नंबर पर, ठीक। इसके बाद ये क्या आउट करेगी, रेफरेंस बोल्ट। रेफरेंस बोल्ट आउट करते ही हम ये समझ जाएंगे कि आईसी इज रेडी फॉर वर्क, ये रेडी हो गई है। यानी कि इसके मेन इनपुट सप्लाई, जब तक सारे के सारे इनपुट सप्लाई नहीं मिलेगी, अगर मल्टीपल इनपुट्स है तो इसको सारी इनपुट्स आनी चाहिए, अवेलेबल होगी तभी आपका रेफरेंस आउट होगा। रेफरेंस पे अगर एक तरह से आपका सप्लाई आउट मिल रहा है तो इसका मतलब ये क्लियर हो जाता है कि इसके इनपुट्स मिल गई हैं, 40% इसकी नहीं, इसकी इनपुट्स मिल गई हैं इस आईसी की, ठीक है, ये रेडी हो चुका है, ठीक है। अब इसके बाद रेफरेंस के बाद क्या चाहिए इसको, इनेबल कमांड, यानी कि ये वर्क करने के लिए इससे पहले वाली आईसी से इसको इनेबल मिल जाएगी, बिल्कुल, इसको इनेबल कमांड चाहिए। तो अब आपका देखिए इनेबल कमांड में इसमें 2 सिचुएशन होती है, एक 1.8 वोल्ट सप्लाई बनती है और क्या बनती है, एक 1.05, ठीक है। तो सबसे पहले रैम सप्लाई बनेगी, तो रैम सप्लाई को यहाँ से आपको, इससे पहले हमने बताया है कि पीसीएच बताया है, ठीक है। पीसीएच से सप्लाइयाँ आउट होती हैं, आरएसएम रीसेट डीएनबीएस ऑन का सिग्नल रिसीव करने के बाद ये आपका सिग्नल आउट करती है एसएलपी 5 S5 S4 अंडरस्कोर S4 हैश और SLP अंडरस्कोर S3 हैश, और पहले नंबर पे आपको तो पता ही है SLP अंडरस्कोर S5 हैश, वो आईओ को रिटर्न चली जाएगी। वो कुछ कंडीशन में तीनों भी तो आईओ को चली जाएंगी, कुछ कंडीशन, कुछ बोर्ड में आपको देखेंगे तीनों आईओ को मिल जाएगी, कुछ कंडीशन में एक जाएगी, सिर्फ 5 जाएगी और 2 यहाँ पे दो यहाँ पर रह जाएगी रैम के लिए, इनके लिए। अच्छा, ये जो 2 रह जाती हैं जिन कंडीशन में, वो ये यहाँ पे यूज की जाएंगी। अब इसमें से एक इनेबल SLP अंडरस्कोर S4 ये रिसीव होगा, ये रैम आईसी को मिल जाएगा, ठीक है। अब ये देखो S4 स्टेट में क्या होता है, आपका पहले मेमोरी से पहले बन जाएगा, ठीक है। यानी कि S4 वाली जो सप्लाई है ये रैम सप्लाई के लिए, इसको आप बोल सकते हैं ऑन 1, क्या बोल सकते हैं, ऑन 1। और अगर ऑन 1 है तो ऑन 1 रिलेटेड रहेगा इसका, ये S4 रैम वाली सप्लाई मतलब 1.8 वोल्ट वाली है ये। अब देखो, नहीं, उसको इनेबल करने के लिए, जैसे यहाँ पे ये आउटपुट 1 है, क्या है, आउटपुट 1, और ये क्या है, आउटपुट 2 है। यहाँ पे बनना है 1.8 वोल्ट, ठीक है, यहाँ पे बनेगा 1.05 वोल्ट, ठीक है। तो ये ऑन 1 SLP अंडरस्कोर S4 ऑन 1 आए यूज करेगा, यानी S4 ये सिग्नल आएगा, इसको ऑन 1 के नाम से आप डिनोट कर सकते हैं। अगर ऑन 1 आएगा तो ये वाला पोर्शन काम इनेबल हो जाएगा, ये वाला पोर्शन इनेबल हो जाएगा और रैम की सप्लाई आउट हो जाएगी, आउट मतलब आउटपुट के लिए, यानी कि रैम की सप्लाई बन जाएगी 1.8 वोल्ट, ठीक है। दूसरा, जो ही इसके बाद जस्ट बाद पीसीएच SLP अंडरस्कोर S3 हैश आउट करेगा, ये सिग्नल भी इसी को रिसीव होगा, ठीक है। और इसका नाम हम दे देंगे ऑन 2, और ऑन 2 किससे रिलेटेड रहेगा, आउट 2 से, किससे रिलेटेड होगा, आउट 2 से। तो यहाँ पे हमें जो सप्लाई प्राप्त होगी 1.05, बस है। ये इसलिए क्योंकि कुछ बोर्ड में इसके बाद वाले जनरेशन में क्या होगा, 1.8 वोल्ट सप्लाई अलग ही रैम मिलेगी, अलग आईसी के द्वारा बनेगी, 1.05 अलग आईसी है। तो 1.8 बनाने के लिए या रैम आईसी बनाने के लिए SLP अंडरस्कोर S4 का यूज किया जाएगा, किसका, S4 का, हाँ, SLP अंडरस्कोर S4 हैश सिग्नल जो पीसीएच से आता है वो सप्लाई रैम आईसी को इनेबल करेगा, ठीक है सर। और ये SLP अंडरस्कोर S3 हैश ये पीसीएच सप्लाई या 1.05 वोल्ट या GNCH की सप्लाई को इनेबल करने के लिए बनाएगा। यानी आप इसको रैम इनेबल यहाँ लिख सकते हैं, रैम आईसी इनेबल, रैम आईसी या रैम सप्लाई, ठीक है, रैम सप्लाई इनेबल, ठीक है। और इसको क्या लिख सकते हैं, GNCH सप्लाई इनेबल या PCH और 1.05 वोल्ट सप्लाई इनेबल, ठीक है। ये जब दोनों इनेबल कमांड आएंगे तभी आईसी आपका वर्क करेगा और आपको ये 1.8 वोल्ट और 1.0 वोल्ट सप्लाई मिलेगी, ठीक है।
अब इसके बाद ये तो आपका इसका वर्क हो गया, यानी कि दूसरे नंबर पे इसने रेफरेंस, तीसरे नंबर पे इनेबल कमांड रिसीव करेगा, ठीक है। और उसके बाद ये चौथे नंबर पे क्या करेगी, आईसी अपना काम करेगी। ये 4 नंबर हो गया, 4A और ये 4B, ठीक है। इसके बाद ये क्या करेगी, जब इसका काम परफेक्टली होगा तो ये एक सप्लाई आउट करेगी जिसको बोलेंगे पावर गुड। क्या बोलेंगे? पावर गुड। पावर गुड। किस पे जाएगी? पावर गुड आगे जाके सीपीयू के कोर को ऑन करेगी। पुराने बोर्ड में ये पावर गुड रैम की सप्लाई या 1.05 वोल्ट की सप्लाई जब ऑन होगी, उसके बाद ये सीपीयू कोर ऑन के सप्लाई बन के जाएगी, यानी सीपीयू को सप्लाई जाएगी। मतलब जो हमारी 1.8 जो बनेगी वो तो रैम की सप्लाई, वो तो रैम का काम कर देगी। नहीं, इसकी पावर गुड क्या हो जाएगी, ये कोर आईसी पे जाएगी। कहाँ जाएगी? ये कोर आईसी, ठीक, कोर आईसी पे जाएगी ये पावर गुड। ये SHDN हैश के नाम से ऐसा कुछ सिग्नल का नाम बन जाता है यहाँ पे, ठीक है। कोर आईसी पे आईसी से सप्लाई जाएगी। इसका मतलब देखिए, अब आपको हमने बता दिया कि ग्राफिक्स लाने में, डिस्प्ले लाने में सबसे पहले हमने बताया था क्या चाहिए आपका, रैम। क्या काम करता है? सबसे पहले रैम वर्क करता है, उसके बाद GMCH या PCH, उसकी सप्लाई 1.05, फिर प्रोसेसर का GFX, यानी इससे पहले प्रोसेसर का कोर बनेगा, उसके बाद GFX बनेगा, ठीक है। इस प्रकार से रैम और 1.05 वोल्ट एक ही रैम आईसी के द्वारा क्रिएट किया गया। तो सर इन दोनों की ये जो दो सप्लाईयाँ हैं, इन दोनों की एक ही पावर गुड बनेगी? हाँ, एक ही पावर गुड बनेगी और वो जाएगी सीधे कोर आईसी। मतलब 1.8 और 1.05 की एक ही पावर गुड निकलेगी? इस बोर्ड में एक ही बनेगी, जैसे जिस बोर्ड में जैसे ये रैम आईसी, अक्सर हर आईसी जो भी एक आईसी सप्लाईयाँ बनती हैं, उसकी पावर गुड एक अगले स्टेप को जाती है। अगले स्टेप में इनेबल के फॉर्मेट में या उसको इंटीमेशन देने के लिए कि पिछला स्टेप कंप्लीट हो चुका, अगला स्टेप होना है। ठीक है, ठीक है सर। ओके ओके सर, थैंक यू सर।